बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मैं इरम नाज। इंशाल्लाह ताला आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बहुत मज़ेदार चिकन की सिंधी बिरयानी बना रहे हैं, दही का रायता बना रहे हैं और खीरा बना रहे हैं। तो सबसे पहले हम 250 ग्राम दही ले लेंगे। दही का रायता तैयार करेंगे। हमने हरी मिर्चें ली हैं, पुदीना लिया है और ज़ीरा लिया है। इसे इमाम दस्ते में कूट कर इसकी चटनी बना ली है और ये दही के रायते में 1 चम्मच डालकर अच्छी तरीके से इसे फेंट लेंगे। माशाल्लाह से मज़ेदार दही तैयार हो चुका है। मैं इसे चम्मच चलाकर अच्छी तरीके से मिक्स कर दूंगी और इसे हम फ्रिज में रख देंगे। इसके बाद हम अपनी बिरयानी तैयार करेंगे। हमने 1.5 किलो सेला चावल लिए हैं। इसे अच्छी तरीके से साफ करके बाउल में डाल दिया है। ये देखें माशाल्लाह से, मैं आपको करीब से दिखा रही हूँ, ये सेला चावल है। आप बनस्पति चावल की भी बिरयानी बना सकते हैं। इसके बाद मैंने पानी डाल दिया है। 2 से 3 पानी में अच्छी तरीके से धो लेंगे, आधे घंटे के लिए भिगो देंगे। इसके बाद अदरक, लहसुन, प्याज, टमाटर, हरी मिर्चें और खीरा मैंने अच्छी तरीके से काट लिया है। चिकन भी हमने 1.5 किलो ली है। इसे अच्छी तरीके से धोकर हमने बाउल में निकाल ली है। ये सारा सामान हम सिंधी बिरयानी में डालेंगे। ये देखें, चावल भी भिगो के रखे हैं, सारे मसाले काट के रखे हैं। सिंधी बिरयानी का पैकेट है, घी का पैकेट है, चाइनीज सॉल्ट है, साबुत धनिया है, ज़ीरा है, कुटी हुई मिर्चें, नमक और जरदई कलर है, हरा धनिया और पुदीना है। अब एक देगची ले लेंगे। सबसे पहले हम चिकन की यखनी तैयार करेंगे। हमने 1.5 किलो चिकन डाल दी है। इसके बाद अदरक लहसुन दरदरा कूट के डाल दिया है, हरी मिर्चें डाल दी हैं। 4 गिलास हम इसमें पानी डाल देंगे। ये देखें माशाल्लाह से मैंने इसमें पानी डाल दिया है। चिकन की यखनी बनाने के लिए 1 चम्मच नमक डालेंगे, 1 चम्मच सिरका डालेंगे, 1 चम्मच सफ़ेद ज़ीरा डालेंगे, 1 चम्मच धकनी मिर्चें डालेंगे। 250 ग्राम प्याज को हमने मशीन में दरदरा कूट लिया है, वो सारा हम इसमें डालकर चम्मच चलाकर अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और तेज़ आंच में पकाएंगे जब तक इसमें अच्छा वाला उबाल ना आ जाए। ये मैंने अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है। फिर दोबारा मैं इसे ढक देती हूँ और तेज़ आंच में उबाल आने का इंतज़ार करते हैं। ये देखिए माशाल्लाह से अच्छी तरीके से चिकन की यखनी में उबाल आ चुका है। अब इसको हम तेज़ आंच में ही पकाएंगे ताकि चिकन भी अच्छी तरीके से गल जाएगी और जल्दी इसका पानी भी खुशक हो जाएगा। एक बड़े साइज़ का हमने पतीला लिया है। इसके बाद हमने 250 ग्राम घी काट कर इसमें डाल देंगे। घी को अच्छी तरीके से गरम कर लेंगे। जब घी अच्छी तरीके से गरम हो जाएगा, आपके पास जो भी प्याज मौजूद हो आप वो डाल दें। मैंने भुनी हुई 2 चम्मच प्याज डाल दी है और प्याज को अच्छी तरीके से थोड़े 1-2 मिनट भून लेंगे। ये देखें माशाल्लाह से चम्मच चलाकर मैंने इसे मिक्स कर दिया है। 500 ग्राम टमाटर काट के डाल दिए हैं। ये मैंने अच्छी तरीके से इसे चम्मच चलाकर अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और तेज़ आंच में पकाएंगे ताकि टमाटर अपना पानी छोड़ दें। इसके बाद हम इसको थोड़ी थोड़ी देर बाद चम्मच चलाकर मिक्स करेंगे। इसके बाद 1 चम्मच चाइनीज़ नमक डाल देंगे, इससे बिरयानी में जायका बढ़ जाएगा। ये देखिए माशाल्लाह से फिर दोबारा इसे चम्मच चलाकर अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और इसे तेज़ आंच में पकने देंगे और हम इसे ढक देते हैं ताकि टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाएं और जल्दी तैयार हो जाएं। ये देखिए माशाल्लाह से मैं फिर दोबारा इसमें चम्मच चलाकर अच्छी तरीके से मिक्स करूंगी। ये देखें टमाटर ने काफ़ी पानी छोड़ दिया है। फिर दोबारा हम इसे ढक देते हैं। 1 से 2 मिनट बाद हम इसमें पुदीना और हरा धनिया डाल देंगे। 1 गड्डी पुदीने की ली थी, 1 हरा धनिया की ली थी और मैंने मोटा मोटा काट लिया है। अब इसे डालकर चम्मच चलाकर अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे ताकि हरा धनिया और पुदीने का भी जायका बिरयानी में आने लग जाए। अब इसे मैं ढक देती हूँ। इसके बाद हम ना बाकी मसाले भी डालेंगे, वो भी मैं आपको बताती हूँ माशाल्लाह से। अब मैं इसमें स्पाइसी मसाले डालूँगी। इसमें मैंने कुटी हुई मिर्चें डाली हैं 2 चम्मच, 1 चम्मच ज़ीरा डाला, 1 चम्मच साबुत धनिया डाला है, आधा चाय का चम्मच मैंने फूड कलर डाला है और 4 चम्मच मैंने नमक डाले हैं क्योंकि ये 1.5 किलो चावल है और पैकेट के नम मसाले में भी नमक होता है और चाइनीज़ नमक में भी नमक होता है। अब मैंने शान का पैकेट डाल दिया है। आपके पास जो भी कंपनी
बिरयानी का पैकेट है वो डाल दें। इसके बाद खुला मसाला भी आप आराम से डाल सकते हैं। मेरे पास यही मसाले का पैकेट था तो मैंने सिंधी बिरयानी का ये पैकेट डाल दिया है। इसे डालकर अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसे ढककर पकाएंगे ताकि सारे मसाले अच्छे से पक जाएं। ये देखें माशाल्लाह से बराबर वाले चूल्हे में चिकन की यखनी भी तैयार हो रही है। अब माशाल्लाह से मैं इसमें चम्मच चला दूंगी। यखनी का पानी भी अच्छी तरीके से तेज़ आंच में खुशक कर लेंगे। अदरक, लहसुन और हरी मिर्चें भी अच्छी तरीके से पक चुकी हैं और चिकन भी अच्छी तरीके से गल चुका है। इसे मैं आपको चम्मच से दिखाती हूँ। इसकी यखनी का पानी इतना ही रखना है। अब इसे ढक देते हैं। इसके बाद मैं ये चिकन सारा एक बाउल में छन्नी की मदद से निकाल लूँगी। ये अदरक, लहसुन, हरी मिर्चें सारी चीज़ें मैं इस बाउल में निकाल लूँगी और पानी चिकन का रहने दूँगी, यानी यखनी का पानी रहने देंगे। ऊपर से एक्स्ट्रा पानी नहीं डालेंगे, बस जो चिकन की यखनी का पानी है वही बिरयानी में डालेंगे। इससे चावलों में जायका अच्छा आ जाएगा। माशाल्लाह से ये मसाला बिल्कुल रेडी हो चुका है। फिर दोबारा इसे हल्की आंच में गरम कर लेंगे, क्योंकि पहले मैं गैस के चूल्हे में बना रही थी तो गैस चली गई। अब मैं सिलेंडर के चूल्हे में बिरयानी तैयार कर रही हूँ। तो माशाल्लाह से धीमी धीमी आंच में ये मसाला भून रहा है। इसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ जो मैंने चिकन बाउल में निकाल के रखा है। बाकी लहसुन, अदरक भी सारी चीज़ें मैं इसमें डाल दूँगी। ये देखें माशाल्लाह से मैंने सारा मसाला इसमें डाल दिया है। इसे डालकर अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और 10 मिनट तक तेज़ आंच में भून लेंगे ताकि लहसुन, अदरक, प्याज, हरी मिर्चें और बाकी मसाले भी अच्छी तरीके से चिकन में पक जाएं। ये देखें माशाल्लाह से इतनी प्यारी खुशबू आने लग गई है और मसाला भी सिंधी बिरयानी का तैयार हो रहा है। अब मैं फिर दोबारा इसे ढक देती हूँ और इसे तेज़ आंच में पकने दूंगी ताकि ये सारा रोगन इसका ऊपर आ जाए और मसाला सारा भुन जाए। और जब हम ये यखनी चिकन की डालेंगे बिरयानी में तो बहुत अच्छा जायका आने लग जाएगा। अब मैंने फिर दोबारा इसे ढक दिया है। मज़ीद जब तक पकाएंगे जब तक ये भुन ना जाए। अभी हम इसमें जो चिकन की यखनी का पानी था वो सारा मैंने इसमें डाल दिया है। फिर दोबारा मैं इसमें चम्मच चलाकर अच्छी तरीके से मिक्स करूँगी ताकि यखनी का पानी भी अच्छी तरीके से इसमें पकने लग जाए और इसे इतना पकाएंगे जब तक इसमें अच्छा वाला उबाल ना आ जाए। ये देखें माशाल्लाह से यखनी में उबाल आने लग गया है। अब इस टाइम पर हम इसमें चावल डालेंगे। चावल मैंने आधा घंटे के लिए भिगोने रख दिए थे। ये मैं सारे चावल इसमें डाल दूंगी। ये देखें माशाल्लाह से सारे चावल मैंने इसमें डाल दिए हैं और माशाल्लाह माशाल्लाह पतीला छोटा पड़ गया है। चावल और चिकन फुल भर गए हैं। चम्मच चलाने की भी जगह नहीं है। पानी में किधर डालूं और जब पानी डालूं तो इसमें उबाल कैसे आएगा और चावल पक के कितने ज़्यादा हो जाएंगे तो ये पतीले में नहीं आएंगे। अब हल्का सा उबाल आ रहा था, मैंने सोचा इसमें ही पक जाएंगे, मगर चावल फूलेंगे कैसे और इसमें तो उबाल भी नहीं आ रहा, मुझे पानी डालने की जगह भी नहीं है। इसके बाद मैंने इसे पतीले को चेंज कर लिया। 5 किलो के पतीले में मैंने ये सारा सामान डाल दिया था। ये देखें माशाल्लाह से धीमी धीमी आंच में बिरयानी तैयार हो रही है। दम पे रख दी है और साथ में मैंने मज़ेदार खीरा भी काट लिया है। 2 बड़े साइज़ के खीरे थे, मैंने अच्छी तरीके से धोकर काट लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह से गर्मा गर्म चिकन की सिंधी बिरयानी तैयार हो चुकी है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी जूसी सी बिरयानी तैयार हुई है। इतनी मेहनत करने के बाद इतने मज़ेदार बिरयानी तैयार हुई है जैसे कि आपको मज़ा ही आ जाएगा ये बिरयानी खाएंगे तो। इसके बाद मैंने खीरा डाल दिया है और ये मैंने मज़ेदार रायता बनाया था, ये रायता भी मैंने इसमें डाल दिया है। अब आप लोग मुझे कमेंट्स करके बताएं कि आज की ये रेसिपी आप सबको कैसी लगी और वीडियो अच्छी लगी लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।